अंसारी बिहार एसएससी जो इंटर स्तरीय से एग्ज़ाम शुरू हुआ था उसका देना है। सिर्फ 4-4:30 बजे एग्ज़ाम हम लोग का स्टार्ट हुआ। इंग्लिश का 5 मिनट मैटर हुआ, मैटर चला और 5 मिनट में वो मैटर खत्म हो गया। इस टाइम लोगों ने बोला तो बोले कि ठीक है हम लोग कॉल करके बात कर रहे हैं, तो वो लोग बंद करके चले गए और बोले कि अब एग्ज़ाम हो गया, अब आप लोग का नहीं होगा। हम लोग को ज़बरदस्ती बाहर भेजा दिया गया। उतना में तब तक इंग्लिश का भी हिंदी का भी इंग्लिश समय समाप्त हो चुका था और हम लोग का एग्जाम नहीं हुआ, हिंदी भी नहीं दे पाए। अब हम लोग चाहते हैं मैटर जो था मैटर 5 मिनट तक ही रहा, 5 ही मिनट के बाद 5 मिनट बाद हट गया। केवल टाइम 5 मिनट तक उसके बाद चला, 10 मिनट का टाइम था, 5 मिनट मैटर रहा, फिर मैटर हट गया। अभी अगला 5 मिनट तक केवल समय चला, मैटर वहाँ से हट गया, मैटर साथ पे हट गया। लिखेगा आदमी क्या लिखेगा? की कहानी हर लाइफ में अलग अलग कहानी है। 4 से 5:30 के बीच जो सबका एग्जाम पूरा लैब में यही प्रॉब्लम हुआ। 10 मिनट दिखाया जा रहा है। बोलिए गेट नंबर 1, 2, 3 सब में, गेट नंबर 1, 2, 3 ये सभी जगह है और सभी हम लोग चाह रहे हैं सभी शिफ्टों में हो रहा है और हम लोग चाह रहे हैं कि हमारा एग्जाम फिर से ये हो। सर गेट नंबर 1 किस शिफ्ट में कौन शिफ्ट 15 साल हो जाएगा। सर उस साइड से सबको ऊपर से छत से देखे स्टूडेंट पे सबको हंस रहा है, सब हंस रहा, सबको मजा मिल रहा है। कम से कम 15 से 20 स्टाफ होंगे ऊपर में, सबको छत पे से देखे स्टूडेंट पे हाथ दिखा के हंस रहे थे।